दोस्तों ये है मेरा लकी प्लांट, जेड प्लांट। इसकी केयर के लिए आपको इसको हमेशा धूप में रखना चाहिए। धूप में ये जितना अच्छा ग्रो करता है उतना अंदर उतना नहीं ग्रो करता है, और इसको पानी की बहुत कम ज़रूरत होती है। देखिए इसकी पत्तियों में ही काफ़ी पानी होता है, तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं देना है आपको, और ये बहुत आसानी से लग जाता है आपको। इसको इस तरह से कटिंग से भी, देखो इधर मैंने लगाया हुआ है छोटे से बर्तन में, और ये इधर भी मैंने कटिंग से सीधे लग जाता है आराम से। बहुत अच्छा ग्रो करता है, और ये धन वर्षा के लिए बहुत अच्छा प्लांट है। इसको अपने गेट के राइट साइड में लगाइए, और इससे छोटे छोटे 2-3 प्लांट भी लगा सकते हो दोनों तरफ।